पद्मासन सुखपुरी जिसमें बैठे हैं उसमें बैठ जाएं आप। गहरे लंबे सांस करेंगे अपन। पूरा सांस बाहर निकालना है इसमें। इतना निकालें कि नाभि मूल से लग जाए आपका। सोते ही आपका मूलबन लग जाएगा। नाभि को ढीला छोड़े, सने सने कंठ तक सांस भरें। फिर मूलबन लगा लीजिए आप। ये एक आवृत्ति हुई। आवृत्तियों को दोहराएं आप। 3 बार आवृत्तियों को दोहरा लीजिए। मूलबन निष्कासन अंगों का संकुचन करना मूलबन कहलाता है। जैसे गाय गोबर करती तो अपने अंग खींचना ही मूलबन कहलाता है। मूलबन के अनगिनत फायदे हैं साहब। प्राणायाम में मूलबन लगा के क्रिया करें आप, करते रहें आप।